तो भाई महामुकाबले का टाइम, क्यों? क्योंकि दोनों टीम्स की रेपुटेशन बहुत तगड़ी है, मुंबई इंडियंस और आरसीबी। शायद इन दोनों से बड़ी रेपुटेशन पॉसिबली सीएसके की हो सकती है बराबरी की, बट इन दोनों का मैच एक स्पेशल मैच होने वाला है। रोहित शर्मा एक एंड पर है, हार्दिक पांड्या उस टीम में है, सूर्य कुमार यादव है यहाँ पर, वहाँ पर विराट कोहली, बाब डु प्लेसी, मैक्सवेल, सभी भाई, मज़ा आएगा। और आज जो है हम खेल रहे हैं, पहले बैटिंग करेंगे, देन उसे चेज करेंगे। फर्स्ट बॉल मोहम्मद सिराज, पहली बॉल पर सीधा दे मारा चौका, वाह। रोहित शर्मा, ईशान किशन जो है ओपनिंग करते हुए, और इट विल बी वेरी इंटरेस्टिंग कि क्या जो है आज स्कोर बनता है, बिकॉज ओ ईशान किशन, वो फील्डर जो है पकड़ सकता था क्या, बट एनीवे सीधा जो है निकल गया चौके के लिए, दैट्स अ फोर। मोहम्मद सिराज जो है एक्सपेंसिव रहते हैं, तो मोहम्मद सिराज को मेक श्योर करना होगा। वो बैकवुड पर पंच, दैट्स अ फोर। रोहित शर्मा का कमाल धमाल शॉट, यॉर्कर लेंथ, इजी ड्राइव, फोर रन्स। मुंबई इंडियंस हैव गॉन टू अ गुड स्टार्ट, अच्छी स्टार्ट फ्लायर मिल रही है ईशान किशन, मुंबई इंडियंस की तरफ से रोहित शर्मा, दोनों ही कड़कीदार खेल खेलते हुए। वो स्ट्रेट डाउन द ग्राउंड, स्ट्रेट शॉट, दैट्स अ ब्यूटी, that's a good shot, four runs, boundary, very nice, Ishan Kishan, 14 runs, Yash Dayal, whoa, pulled it, oh, fielder ke paas, run out opportunity, is it, whoa, could be, third umpire, we'll check it, decision, whoa, I think ye close hai, ye bahut close hai, decision pending, वो नॉट आउट, बच गए। शॉर्ट पिच डिलीवरी, हवा में बॉल, फील्डर, वो बच गए रोहित बच गए, वो रोहित तो बच गए, बट यहाँ क्या हुआ, ईशान किशन कैसे आउट हो गए भाई, वो भी रन आउट, ओ थ्रो आया, वो वापस मुड़ने, ओ अनलकी ईशान किशन, वो बैट जो आप बाहर था, खुद बाहर थे, वापस मुड़ते हो गई देर, ईशान किशन इज गॉन, रन आउट। निहाल वडेरा कम्स इन, 25 पर एक अर्ली विकेट निकल गई है, आरसीबी ने निकाल दिया ईशान किशन थैंक्स टू द फील्डिंग, रन आउट। बैक फुट पंच इन द गैप, बॉल में है इनफ टू रीच द बाउंड्री, that's a good one, that's a good shot, Rohit Sharma back foot, whoa what a shot, that's an off drive, chauka, ek aur in the gap, that's a four, Rohit Sharma bahut badhiya lag rahe hain boss, dhyan rakho, Rohit Sharma is looking indeed good, a catch jo hai lagbhag drop ho chuka hai, that is the only short pitch delivery, hawa mein ball, pulled it, that's a big one, whoa what a fantastic shot, 6 runs, Rohit Sharma is looking the hitman, full delivery leg side par chauke ki taraf, 50 run Mumbai Indians ke 4 overs mein complete hue, wow what a good start, despite Ishan Kishan ki wicket gir gayi hai, it's a good start, by the way like share subscribe zarur kar dena agar aapne abhi tak nahi kiya, which team you are supporting zarur batana, back foot par, front foot par, jo bhi shot tha, foot bhul jao, front foot kaun se wala ye batao, but anyways that's a four runs, wo kyunki kai baar jo hai cheeze jo hai speedy ho jati hain, it becomes quite difficult at times, but short pitch delivery, pulled it, that's a four, easy, easy, that's a four runs, and Mumbai Indians going strength to strength, again a punch offside par, kya ye chauka hoga, possibly yes hoga chauka, that's a four runs, Nihal Vadera is also contributing and contributing handsomely, so do Rohit Sharma, 34 par Rohit Sharma, whoa backward par, that's a four runs, wow timing wala shot, and look at that score, within power play already 70 runs cross ho chuke hain, this will surely help the team for sure, again front foot par, that's a boundary, gap mein nikal di ball, that's a good shot, good boundary, that's a good one, 50 runs partnership bhi, Rohit Sharma, Nihal Vadera, so they are going strength to strength, 82 runs jo hai wo already lag chuke hain, hawa mein ball, power play khatam hote hi विकेट, बिकॉज वहां पर फील्डिंग रिस्ट्रिक्शंस हुई है खत्म, तो फील्डर वहां पर अवेलेबल था, और निहाल वडेरा पॉसिबली
वहां शायद मारना नहीं चाहते थे बट बॉल पहुंच गई क्योंकि फील्डर के हाथ में सीधा। तो एक और विकेट, सेकंड विकेट, 20 रन पर निहाल बडेरा, बट टीम का स्कोर 82 for 2। और पावर प्ले अभी खत्म हुआ था। कोर्ट्जी आए हैं, शॉर्ट पे डिलीवरी, बैक फुट पर शॉट, विल बे फोर रन, बहुत बढ़िया, 86 for 2। एक चौका, नाइस। So it is interesting. Rohit Sharma 46 पर खेलते हुए, offs for 19 deliveries, run rate लगभग 13 runs की चल रही है। हवा में बॉल, वो वो, he have got it, wow, what a diving catch that is. For a second मुझे लगा मिस हो गया, for a second मुझे लगा वाकई ये मिस हो गया, but diving, forward diving जो है shot, कौन था? Maxwell जैसा योगा है रेस कोई, क्योंकि इस तरह का diving तो you know, yeah it was Maxwell. सूर्य कुमार यादव आते हुए, 86 for 3, Mumbai Indians in commanding situation, no doubt, 12.59 is the run rate. Yash Dayal, whoa, played and a miss, ध्यान से सूर्य. मोहम्मद सिराज शॉर्ट पिच डिलीवरी, भयंकर शॉट, भयंकर शॉट, अ सिक्स, अ बिग, वो रोहित शर्मा की 50, 260 की स्ट्राइक रेट, हिटमैन शर्मा इज ऑन फायर टुडे, वो लात बाहर निकालकर गैप, वाव, दो फील्डरों के बीच में से बिल्कुल चीरती हुई बॉल काट गई भाई, चौका, दैट्स अ गुड शॉट रोहित शर्मा का, कमाल का शॉट. Whoa, nice one, nice one. Rohit Sharma is looking too good. Again, gap mein ball, chauke ki taraf. Aur 100 run cross ho chuke hain Mumbai Indians ke. Aur run rate 12 plus chal rahi hai. Is hisab se Mumbai Indians will enjoy this one. Laton par ball. Hawa mein, one bounce and four. भाई साहब गेट रेडी, आज जो है आरसीबी को बड़ा टोटल चेस करना होगा, अगर कर, वो अनबिलीवेबल, सीरियसली व्हाट वाज दैट, लुक एट दैट शॉट, ब्यूटी, आई मीन भाई ऐसा लग रहा था असली में सूर्य कुमार ने आकर जो है वो शॉट मारा है. एनीवेज इन द गैप फोर रन्स, 10 ओवरों में लगभग 13 की जो है रन रेट चल रही है, लगभग, वाव, सूर्य कुमार यादव, वो, ही इज प्लेइंग दिस शॉट सेंसेशनली वेल, आई एम लविंग दिस शॉट, आई एम लविंग दिस शॉट, आई विल पे मनी टू वॉच दिस शॉट अगेन एंड अगेन, वाव, व्हाट अ स्पेशल शॉट, रुक कर टाइमिंग से जो है, वाव, खड़क्केदार शॉट, नाइस, सूर्य कुमार यादव, वो टाइमिंग, फील्डर, वो फील्डर कंफ्यूज हो गए, बॉल नहीं दिखी फील्डर्स को, दैट्स अ फोर रन्स, वाव, भाई फील्डर्स बौंदल गए हैं, फील्डर्स को नहीं पता लग रहा है कि मुंबई इंडियंस जो है जिस हिसाब से बीटिंग कर रही है, बिकॉज लुक एट रन रेट 13.5 की पहुंच गई है. तो अगेन वो शॉर्ट पिच, वाइड होगी, या इट इज अ वाइड, करण शर्मा स्पिनर, वो प्लेड एन अ मिस, ध्यान से भाई, रोहित शर्मा 72 रन 29 गेंदों में, बैक फुट, वो इट विल, वो बचा लिया, ये चौका है क्या भाई, चौका हो गया भाई, चौका हो गया. कैमरून ग्रीन बैक फुट पर शॉट, दैट्स अ बाउंड्री, कैमरून ग्रीन को बहुत खूबसूरती से टाइमिंग भरा शॉट मारा गया है, दैट्स अ बाउंड्री. फाफ डू प्लेसी परेशान, फील्डिंग को हिलाते हुए, वो हवा में बॉल, इट इज सूर्य कुमार यादव स्पेशल, इट इज सूर्य कुमार यादव स्पेशल, एंड ही इज इंडीड क्रिएटिंग अ बिग डिफरेंस. सो डू रोहित शर्मा, रोहित शर्मा को जो है सूर्य कुमार यादव जब बैटिंग करते हैं या कर रहे हैं, वो अपने शॉट से जो है, वो अनदर, इट्स अ फोर, इट्स टाइम, इट दिस टाइम इट वॉज रोहित शर्मा. सूर्य कुमार यादव जब रन मार रहे हैं तो देखने में बहुत खूबसूरत लगते हैं, क्योंकि वो आड़े टेढ़े जो हैं बड़े फैंसी शॉट्स भी मारते हैं, बट लुक एट रोहित शर्मा, 86 of 34 बॉल, शॉर्ट पे डिलीवरी, ये सूर्य कुमार यादव, लुक एट दैट, पोल्ड इट वेरी स्मार्टली, वेरी हैंडसमली, दैट्स अ 50 फॉर सूर्य कुमार यादव, वेरी गुड, 166 की स्ट्राइक रेट. और बिलीव मी, सूर्य कुमार यादव से बहुत ज्यादा तेज खेल रहे हैं रोहित शर्मा, बट सूर्य कुमार यादव का शोर ज्यादा है, और दैट्स अ फैंटास्टिक शॉट, फोर रन्स. सूर्य कुमार यादव जिस तरह जो है मारते हैं, शॉट्स मारते हैं,
वो देखने में बड़े फैंसी लगते हैं, बट रोहित शर्मा इज सुपर इफेक्टिव। 87 रोहित शर्मा ऑफ 35 बॉल्स, मे बी आज 100 बन रहा है और मे बी एक रिकॉर्ड ब्रेकिंग 100 बन रहा है। वॉच इट, वॉच आउट फॉर दैट। वाओ, दैट्स अनदर फॉर सूर्य कुमार यादव। फोर रन सूर्य कुमार यादव के बैट से। आरसीबी को रास्ता नहीं मिल रहा है बॉस, कहां पर जाएं, कैसे करें। 200 रन कंप्लीट हो, वो बच गए। 200 रन कंप्लीट हो चुके हैं, चार ओवर अभी भी पड़े हैं। रोहित शर्मा, वॉच इट, 96 हवा में, विद इट, इट इज सेंचुरी। रोहित शर्मा सेंचुरी, 248 की स्ट्राइक रेट 41 बॉलों में। टुडे इज रोहित शर्मा डे। एक और, दैट्स अ सिक्स। रोहित शर्मा, यू ब्यूटी, यू हिट मैन। वो हिट मैन इज ऑन फायर। रोहित एंड सूर्य कुमार यादव, खतरनाक जोड़ी। ये लास्ट तीन ओवरों में क्या कर सकते हैं। Yorker length in the gap, possibly it is a four. Whoa, that's a four, that's a boundary. Boys sahab, can you imagine Rohit Sharma or Surya Kumar Yadav last overs mein kya kar sakte hain? But anyway, so far unhone jo kiya aapke samne hai, lagbhag 13 run per overs ke hisab se. Wow, we are ending the 17th over with this last ball. Hawa mein ball, Surya Kumar Yadav pakde gaye. Whoa, but it was a great inning, relief for RCB की लास्ट के तीन ओवर। सूर्य कुमार यादव नहीं होंगे वहां पर, नहीं तो यू नो क्या वो कर सकते हैं। सूर्य कुमार यादव पकड़े गए, मैक्सवेल कैच कर जो है खूबसूरती से, इट वॉज अ सिंपल कैच। सूर्य कुमार यादव 69 पर आउट होते हुए, 186 की स्ट्राइक रेट। वाओ, हार्दिक पांड्या द फिनिशर, द कैप्टन मुंबई इंडियंस। हार्दिक पांड्या, रोहित शर्मा, दोनों इकट्ठा स्ट्राइक क्रीज पर। कैसा होगा रंग लास्ट के तीन ओवर। फुल डिलीवरी, वो हार्दिक पांड्या इज नॉट वेस्टिंग एनी टाइम टुडे। भाई जिस मोमेंटम में मुंबई इंडियंस चल रही है, मे बी एवरीवन इज फीलिंग इट। वो इट वाज रोहित शर्मा, पार्डन मी, एक्सक्यूज मी, इट वाज रोहित शर्मा। मुझे लगा हार्दिक पांड्या ने आते ही जो है छक्का दे मारा। यस, लास्ट बॉल पे आउट हुआ था जो सूर्य कुमार यादव। एनीवेज, यॉर्कर लेंथ, वो मिस्ड इट। रोहित ध्यान से, बट रोहित शर्मा 224, वाओ अमेजिंग। मुंबई इंडियंस 224 पर चार, ऑलमोस्ट 13 की रन रेट। फुल डिलीवरी लेग साइड पर, दे मरा एक कड़ाकेदार शॉट, एंड इट इज बिगी वन। रोहित शर्मा आज छोटे मोटे स्टॉक्स में जो है डील ही नहीं कर रहे हैं। यॉर्कर लेंथ हवा में फिर से, सिक्स, वाओ अमेजिंग, सुपर्ब, माइंड ब्लोइंग, अमेजिंग शॉट, दैट्स अ सिक्स रन्स। यॉर्कर लेंथ, वो He missed it. 236, हार्दिक पांड्या की स्ट्राइक भी नहीं आई है। हार्दिक पांड्या वेटिंग एंड वॉचिंग मुंबई इंडियंस। रोहित शर्मा की कड़कदार शॉट्स, एक और हवा में, वन बाउंस एंड फोर। वाओ, मुंबई इंडियंस 240, दो ओवर अभी भी पड़े हैं। अमेजिंग, दे हैव शूटेड इट अप, हवा में बॉल फील्डर के ऊपर से, इट्स अ सिक्स। वाओ, हार्दिक पांड्या ने पहली गेंद पर दे मारा है छक्का। आई थिंक हार्दिक पांड्या ने देखा रोहित शर्मा को किस तरह डोमिनेट कर रहे हैं। हार्दिक कहते ले एक और सही छक्का। दो बॉलों में दो छक्के, हार्दिक पांड्या, वाओ, ओएमजी, व्हाट एन अमेजिंग मैच, व्हाट अ अमेजिंग स्कोर। यॉर्कर लेंथ, एक और, वो तीन छक्के तीन बॉलों में, हार्दिक पांड्या। नेक्स्ट वन, इज इट द फोर्थ वन? वो, इट्स अ फोर्थ वन। फोर्थ वन, चार छक्के, पांचवी बॉल पर, क्या पांच मार रहा है, हवा में बॉल, नहीं छक्का नहीं आ रहा है, कम से कम वो चौका आ रहा है, बट चौका आ रहा है, माय गुडनेस, चार छक्के, दैट मींस 24, एक चौका, दैट इज 28, वो लास्ट बॉल, वाओ, एक वाइड भी आई है ऑलरेडी, दैट इज 29 रन। लास्ट डिलीवरी अगेन, अ फोर, 33 रन ओवर से। OMG, हार्दिक पांड्या ने एक ओवर में 33 रन दिलवा दिए मुंबई इंडियंस को। एक वाइड थी उसमें,
वाओ, आरसीबी आज कुछ बहुत बड़ा चेज करना होगा। 273, वो बिग वन, वन बाउंस फोर। रोहित शर्मा ऑन स्ट्राइक, अमेजिंग। 129 यॉर्कर लेंथ को, ओ दे मारा छक्का। ओ कैन मुंबई इंडियंस गो एंड मेक 300? वो इट कुड बी अ पॉसिबिलिटी। वॉच इट, वॉच इट गाइस, वॉच इट। 135 रोहित शर्मा शॉर्ट पिच डिलीवरी, सिक्स रन्स। कैन रोहित शर्मा स्कोर 150 ऑल्सो? वो बोथ कैन हैपन। मुंबई इंडियंस की 300, रोहित शर्मा की 150, 294, टू बॉल्स। वो मिस्ड इट, 294, एक छक्का चाहिए। रोहित शर्मा 145, वो अगेन मिस, वो 294 पर समाप्ति। लास्ट टू डिलीवरीज दे मिस्ड इट। एज मुंबई इंडियंस की 300 हो सकती थी, रोहित शर्मा की 150 हो सकती थी, बट वॉट एवर इट इज, दिस इज ह्यूज ह्यूज स्कोर। 145 नॉट आउट मुंबई इंडियंस की तरफ से रोहित शर्मा। हार्दिक पांड्या 32 पर नॉट आउट। सूर्य कुमार यादव 69, भाई तोड़ फाड़ परफॉर्मेंस देनी होगी आरसीबी को। फाफ डुप्लेसी, विराट कोहली, आई डोंट थिंक इनकी पार्टनरशिप के बिना ये कुछ भी हो सकता है। जसप्रीत बुमराह आते हुए, फाफ डुप्लेसी पहली बॉल, इट्स अ सिक्स। इरादे बता दिए हैं आरसीबी ने कि वो इस टोटल की तरफ जा रहे हैं। वो इमेजिन अगर आरसीबी ये टोटल चेस कर दे आज, वो इट विल बी अनबिलीवेबल मैच। दिस मैच इज ऑलरेडी हिस्टोरिकल। आई थिंक पॉसिबली द बेस्ट मैच आई हैव प्लेड सो फार, पॉसिबली फर्स्ट इनिंग, बट ये मैच में सेकंड इनिंग भी हम कर रहे हैं। लेट अस सी, अगर हम मुंबई की तरफ से इतने रन बना सकते हैं, क्या हम आरसीबी की तरफ से बना सकते हैं? हवा में बॉल, बच गए, बट इट इज स्टिल अ गुड टाइमिंग शॉट। रन तो ले लेंगे, दो रन ले लिए, फॉर अ सेकंड मुझे लगा फील्डर के पास कहीं कैच ना हो जाए। वॉच इट, ये ध्यान रखने वाली बात है। जसप्रीत बुमराह, होल्ड इट, दैट्स अ फोर रन्स, फोर रन्स, गुड वन, गुड शॉट। इमेजिन द टोटल, इमेजिन द रन रेट। बैक फुट पर फील्डर के पास, रुक जाओ, रन नहीं है। Imagine the pressure on the RCB. Virat Kohli, Faf du Plessis. My goodness, it will be a humongous pressure. लगभग 15 रन जो है आपको required चाहिए, और seriously 15 रन के हिसाब से Mumbai Indians के last 3 overs they just shooted up. वो run out opportunity, पहुंच गए. Last 3 overs was sensational. Out of that, एक ओवर तो 32-33 रनों का गया था। माय गॉडनेस, हाउ दे जस्ट शूटेड इट। रोहित शर्मा, मुंबई इंडियंस, हार्दिक पांड्या ने लास्ट 3 ओवरों में जो किया है, आई थिंक आरसीबी के लिए बहुत बड़ा डिफरेंस यहां पर क्रिएट हो गया है। मीन भाई, एक बहुत कड़ाकेदार शॉट छक्के के लिए, फाफ डु प्लेसी। पॉसिबली मुंबई इंडियंस 250-55-60 मार रही थी, बट बिकॉज ऑफ दोज लास्ट 3 ओवर्स जो उन्होंने कड़ाके किए हैं, आई मीन 295, अनबिलीवेबल। और इमेजिन लास्ट 2 डिलीवरीज जो है रोहित से सीधी मिस हो गई थी, एल्स वी वुड हैव बीन सीइंग 300 का टोटल। एनीवेज, फील्डर के पास, आरसीबी ऑफ टू अ डिसेंट स्टार्ट, बट लुकिंग एट द टोटल, ये स्टार्ट को इन्हें जो है हर ओवर में मेंटेन रखना होगा। दैट्स अ 4। फाफ डु प्लेसी इज अग्रेसिव। यॉर्कर लेंथ, हवा में बॉल, फील्डर से दूर, चौका। आरसीबी शांत हो ही नहीं सकती, आरसीबी इस टोटल से शांत हो ही नहीं सकती। अब इन्हें हर बार मारना होगा, हवा में बॉल, इट्स अ सिक्स रन्स, इट्स अ गुड डिसेंट स्कोर, इट्स अ गुड डिसेंट शॉट, इट्स अ गुड शॉट। 50 रन्स पार्टनरशिप, फाफ डु प्लेसी, विराट कोहली, दे हैव टू डू इट अगेन एंड अगेन इन दिस मैच। 50 रनों से बात नहीं बनेगी। यस, दिस शॉट्स विल हेल्प, छक्का। इट्स अ सिक्स, इट्स अ बिग सिक्स, इट इज फ्रॉम द कोहलीज बैट, विराट कोहली। विराट कोहली को विराट इनिंग खेलनी होगी, फाफ डु प्लेसी को भी। वो कैमरामैन ने हमारा हार्दिक छुपा दिया बॉलर को सजेशन देते हुए। वेल, कैमरामैन को भी शायद कोई पसंद नहीं है। एनीवेज, पीयूष चावला एज अ स्पिनर आते हुए, नाइस शॉट, टाइमिंग भरा, चौका, डिसेंट। 4 ओवरों में 60 रन या बोर्ड पर, हालांकि अच्छी स्टार्ट है, नो डाउट अबाउट इट, बट प्रॉब्लम ये है, इट्स अ गुड वन, ओह इट्स अ सिक्स, वाओ,
इट्स अ सिक्स। प्रॉब्लम सिर्फ ये है कि पावर प्ले तक तो ठीक है, बाय द वे 50 रन हो गए हैं फाफ डुप्लेसी के। इस तरह ही खेलना होगा, कंटिन्यू करते रहिए। प्रॉब्लम सिर्फ ये होने वाली है कि पावर प्ले के बाद क्या, पावर प्ले के बाद ये रन रेट मेंटेन करना विल बी अ ह्यूज टास्क। पावर प्ले में आप दो फील्डर्स बाहर हैं, बाकी सब अंदर हैं, सो आपके लिए आसान है। ये गैप्स आपके जो है निकल रहे हैं, इट्स अनदर फोर। These gaps are helping. Timing जो है अगर आप कर पाएंगे, ये gaps help कर रहे हैं। Power play के बाद क्या करेंगे वो होगा, वो determine करेगा कि क्या होगा। I think इस partnership के अलावा Maxwell और Green के ऊपर, maybe सभी power hitters के ऊपर बहुत responsibility होने वाली है। So far RCB have done decent. I think अगर उनसे कहा जाए कि ये आपका जो है opening stand जो है, I think decent है, maybe इससे ज़्यादा। Run out opportunity. वो बच गए, डायरेक्ट हिट वुड हैव मेंट आउट। हवा में बॉल, इट्स अ सिक्स। हार्दिक पांड्या को पड़ी है बॉल, व्हाट अ सिक्स। जरूरी है जो भी बॉलर आए, रेपुटेशन पर नहीं, उसको जो है अटैक करो बस, बैक फुट पर चौका। आरसीबी ने सो फार डिसेंट करा है, बट इन्हें कंटिन्यू करना है। 100 रन पार्टनरशिप, वेल प्लेड फाफ डुप्लेसी एंड विराट कोहली। दे हैव स्टार्टेड ऑफ वेरी वेल, दे हैव टू कंटिन्यू। बैकफुट पर शॉर्ट पिच डिलीवरी को पंच कर चौका ले लिया है। फाफ डुप्लेसी इज प्लेइंग वे बेटर क्रिकेट, वे गुड क्रिकेट देन व्हाट विराट कोहली इज शोइंग। 33 of 16, हालांकि अच्छा है। हवा में बॉल, बट इन गैप टू, दैट्स अ फोर रन्स, दैट्स इज गोना बी फोर, दैट्स अ फोर रन्स। वाओ, फाफ डुप्लेसी इज क्रिएटिंग ऑल द डिफरेंस हियर। आई थिंक फाफ डुप्लेसी इज मच इंपॉर्टेंट हियर। इन फाफ डुप्लेसी बैक फुट पर, वाओ, दैट्स अ फोर रन्स। बल्ले से निकलते ही जो अंदाजा हो जाता है मे बी कि ये चौका जा रहा है या नहीं। बहुत बढ़िया, स्पिनर्स को अटैक करना, स्पिनर्स विल टेस्ट द पेशेंस। हार्दिक पांडे आते हुए फुल डिलीवरी, पहले ओवर में 18 रन खा चुके हैं हार्दिक, और अब एक और छक्का। हार्दिक पांड्या को टेक ऑन कर दिया गया है, पॉसिबली सबको टेक ऑन करना ही पड़ेगा। रन रेट रिक्वायर्ड इज स्टिल ह्यूज। हवा में बॉल, यॉर्कर लेंथ को, इट्स अ सिक्स। बिगी फाफ डुप्लेसी, यू ब्यूटी। फाफ डुप्लेसी पॉसिबली रोहित शर्मा जैसी इनिंग खेल रहे हैं। हवा में फिर से, It will reach the boundary with a six. Wow. अगर आप रन रेट देखें RCB की, पॉसिबली अब तक या तो वो बराबरी चल रहे हैं मुंबई इंडियंस के, या बिल्कुल थोड़ा सा बेटर ही चल रहे हैं। Wow, RCB is kind of a better so far. मुंबई इंडियंस were touching 13, RCB is touching 14. So it is a big difference. ये रन रेट उनकी अच्छी है। Wow, clean bowled. Can there be a twist here? Virat Kohli, kya kar sakte the? We all know Virat Kohli is gone. Cheeky, ek halka sa shot us taraf flick karne ke chakkar mein wicket gira baithe. 53 runs par Virat Kohli, 189 strike rate. Cameron Green is coming, but 146 runs ki partnership is very good. But I think ab mauka hai मुंबई इंडियंस के लिए कुछ कम बैक करने के लिए, बिकॉज मोमेंटम टूटा है फॉर श्योर। मेक श्योर अगर यहां पर फाफ डुप्लेसी की विकेट निकल जाती है, इट विल बी अ डिजास्टर। हवा में बॉल, एक और विकेट, वन विकेट हैव लेड टू द अनदर विकेट। ये होता है व्हेन मोमेंटम शिफ्ट्स। हियर इज एन अपॉर्चुनिटी फॉर मुंबई इंडियंस पॉसिबली कम बैक करने के लिए, बिकॉज हियर इट इज। कैमरन ग्रीन एक इंपॉर्टेंट प्लेयर थे, आउट हो गए हैं 2 रन बनाकर। और यही नहीं, बॉल वेस्ट हो रही है, यही नहीं, रन रेट रिक्वायर्ड बढ़ रही है। 146 और 49 डिलीवरीज, ह्यूमंगस टास्क है अभी भी। डिस्पाइट बहुत अच्छा जो है आरसीबी ने स्टार्ट लिया, तो इसलिए पॉसिबली इसलिए जो है जो स्टार्ट कैपिटलाइज करते विराट कोहली की विकेट और इंपॉर्टेंट हो जाती, कि अगर वो रन आउट अपॉर्चुनिटी, ही इज गॉन, रन आउट। दिस इज व्हाट द प्रेशर इज। 10 रनों के अंदर अंदर तीसरी विकेट गिर गई है, तो विराट कोहली की एक विकेट हैव लेड टू 2 मोर, 3 विकेट्स। ग्लेन मैक्सवेल आते हुए, दे कांट अफोर्ड टू लूज। हवा में बॉल, दैट्स अ गुड शॉट, 4 रन। 150 रन जो है आरसीबी ने कंप्लीट कर लिए हैं, बट ऑल ऑफ अ सडन दे हैव लॉस्ट 3 विकेट्स। 140 के आसपास देवर जीरो।
एनीवेज मुंबई इंडियंस के लिए कमबैक की अपॉर्चुनिटी और श्योरली फ्यू ओवर्स, एक दो ओवर जो है मुंबई इंडियंस ने कमबैक श्योरली किया है, नो डाउट अबाउट इट। नेक्स्ट वन आरसीबी हवा में फिर से फील्डर से दूर, दैट्स अ गुड शॉट, दैट इज अ गुड शॉट। ग्लेन मैक्सवेल के रन यहां बहुत जरूरी हैं, पावर हिटर्स हैं उनके रन चाहिए। स्कोर पर नजर रखा जाए, 45 बॉल्स 136 रन, मैक्सवेल नाइस, इट विल बी अ बाउंड्री, 4 रन। मैक्सवेल इज प्लेइंग स्मार्ट एंड मैक्सवेल इज रेजिंग सम होप्स। तो आरसीबी के लिए मैक्सवेल की होप्स होनी जरूरी है, बिकॉज विदाउट मैक्सवेल दिस कैन नॉट बी अचीव। फाफ डुप्लेसी, दैट इज गॉन, क्लीन बोल्ड, फाफ डुप्लेसी गलत लाइन खेल बैठे, बॉल आई स्लो, सीधा बोल्ड हो बैठे। नाबी, पॉसिबली नाबी ने ये मैच खींच लिया है इस बोल्ड के साथ, और फाफ डुप्लेसी पॉसिबली गलत खेल बैठे। और कमाल की 89 रन्स की इनिंग, 217 की स्ट्राइक रेट कम्स टू एन एंड। दिनेश कार्तिक और पॉसिबली विद फाफ डुप्लेसी ये मैच खत्म होने जा रहा है पॉसिबली, बिकॉज अब यहां से रन रेट इतनी उठाना, वो उठाने पर बात आई, बॉल उठा दी है भाई दिनेश कार्तिक ने, 6 रन्स। पार्डन मी, इट वाज मैक्सवेल। दिनेश कार्तिक अभी नॉन स्ट्राइकर एंड पर है, इट्स अ गुड 6 रन्स। मैक्सवेल पर उम्मीदें की जा सकती हैं, वेल जरूर की जा सकती हैं। हवा में एक और, इट इज अनदर 6, वेल इट्स अ बिग टास्क, यू नेवर से नेवर व्हेन मैक्सवेल इज हियर। ओ भाई मजा आ रहा है ना मैच में आज तो, मतलब मेरे यहाँ पर गूज बम्स आ गए हैं यार, मैच खेलते खेलते, मैच देखते देखते। और वाओ, दैट्स अ 4 रन्स, अमेजिंग, व्हाटएवर इट इज। जब तक विराट कोहली और फाफ डुप्लेसी अवेलेबल थे, और मैटर ऑफ द फैक्ट जब तक फाफ डुप्लेसी वाज अवेलेबल, यो दैट्स अ 6, दैट्स अ बिग 6। मैक्सवेल, जब तक विराट कोहली, फाफ डुप्लेसी फाफ डुप्लेसी अवेलेबल थे, दिस मैच वाज ऑन एंड मैक्सवेल इज ट्राइंग हिज लेवल बेस्ट। कि ये मैच ऑन ही नहीं, ये मैच जो है आरसीबी शायद जीत भी पाए। मैक्सवेल हैव डन इट इन द पास्ट, क्या आज भी वो हो सकता है, बिकॉज मैक्सवेल इज 32 रन्स, 34 बॉलों में 102 रन और चाहिए। वो अगर मैक्सवेल एंड तक खड़े रहे तो ये पॉसिबिलिटी हो सकती है। हवा में बॉल फील्डर के पास, कुड इट बी, 5 ओवरों में 120 की रिक्वायर्ड, मैक्सवेल कर सकते हैं। वेल आई थिंक इतना कंसिस्टेंटली करना इज नॉट पॉसिबल। एक और विकेट, एंड गेस व्हाट, ये विकेट गिरी है उस बंदे की, जिस बंदे के ऊपर पूरा दारोमदार था 38 रन बनाकर। तो आई थिंक आरसीबी की अब अगर कुछ उम्मीदें थी भी तो वो खत्म, बट अब जो है मैच केवल और केवल ये है कि आरसीबी कितनी दूर तक ये कमाल की बैटिंग लेकर जा सकता है। वो दे आर नॉट गिविंग अप देयर होप्स। वाओ, करण शर्मा ने आकर जो है कड़ाकेदार छक्का, जसप्रीत बुमराह आ गए हैं ब्रह्मास्त्र मुंबई इंडियंस के, लुक एट दैट। जब बाकी का टीम का स्कोर देखो, मुंबई इंडियंस की तरफ से बुमराह 2 ओवर 20 रन, 10 रन के हिसाब से ओवर, और चाहिए इस वक्त क्या 20 का हिसाब किताब। तो आई थिंक 20, वो भी मुंबई इंडियंस की तरफ से बुमराह 2 ओवर डालेंगे, वेल इट इज नॉट पॉसिबल। मुंबई इंडियंस जो है वो 6, वो दैट्स अ बिग शॉट, बट श्योरली बुमराह कांट जो है इतने रन तो नहीं पड़वाएगा। 10 रन भी हैं जो है बुमराह के पिछले ओवर में गए थे। हवा में बॉल, दैट्स आउट, दैट इज आउट, दैट्स गॉन, दैट्स अ विकेट। बुमराह हैव स्ट्राइक फाइनली, पहली विकेट मिली है, बट इकोनॉमिकली लुकिंग एट द मैच सिचुएशन, इकोनॉमिकली ही वॉज फैंटास्टिक। जोसफ आते हुए, दिनेश कार्तिक 25 रन बनाकर वहां पर खड़े हैं, बट हर गेंद पर अब 7 रन चाहिए, 7 से ऊपर। सो इट इज केवल और केवल आप कितना जो है पास जा सकते हो, स्कोर के वही है, बट वट एवर इट इज। हवा में बॉल, वो दैट्स अ 4 रन्स, बट वट एवर इट इज, अमेजिंग, सेंसेशनल, सुपर बैटिंग बाय मुंबई इंडियंस। स्पेशल क्रेडिट टू रोहित शर्मा एंड सूर्य कुमार यादव, एंड इट इज अ बिग 6 अगेन। अंसारी जोसफ कहता है कि भाई मैं तुम्हें दिखाता हूँ, अगले मैच में मुझे प्रमोट कर सकते हो तुम, मैं अपनी बैटिंग स्किल्स दिखा दूँ, बट उस स्कोर को जो है मुंबई इंडियंस के जो है चेज करने के आए, श्योरली जो है कोई भी टीम जो है कंप्लीटली अपने आप को गिरा सकती थी, बट फाफ डुप्लेसी एंड विराट कोहली
स्पेशल मेंशन फाफ डू प्लेसी, कमाल की ओपनिंग की। अगर विराट कोहली की विकेट पॉसिबली ना गिरती, ये मैच वॉज सीरियसली ऑन। विराट कोहली की विकेट गिरने के बाद मोमेंटम शिफ्ट हुआ, उस वजह से जो है कंटिन्यूएशन विकेट, फिर फाफ डू प्लेसी, दिस कुड हैव बीन वेरी क्लोज। आरसीबी करते करते स्टिल 250 के नजदीक पहुंच गई है, एंड ऑल क्रेडिट टू दोज लास्ट 2-3 ओवर्स जो मुंबई इंडियंस ने खेले हैं, बिकॉज वहां से उनका ग्राफ ऐसा जा रहा था, ऐसा ऊपर की तरफ शो है, पूरी तरह रॉक हो गया। एनीवेज 49 रन्स मोर, कितनी दूर तक जाएगी कहानी, दैट्स अनदर विकेट, दैट इज अनदर विकेट। व्हेन यू हैव स्कोर 290 समथिंग एंड यू आर विनिंग विद 40 रन्स ऑड, आई थिंक दूसरी टीम को भी क्रेडिट देना चाहिए, अच्छा खेला उन्होंने। बट इन एनी केस 295 रन मारने वॉज ऑलवेज ज्यादा जो है बहुत बड़ा टास्क था। आरसीबी ने जो है होप्स नहीं छोड़ी, आरसीबी ने जो है मुकाबला किया, वही इंपॉर्टेंट है, और लास्ट बॉल तक मुकाबला कर रहे हैं। लुक एट दैट, दे आर रनिंग फॉर इट, रन आउट हो गए हैं लास्ट गेंद तक जो है, भले ही इम्पॉसिबल है स्टिल दे ट्राइड। सो ऑल क्रेडिट टू आरसीबी और मुंबई इंडियंस, छा गए 294। रोहित शर्मा प्लेयर ऑफ द मैच नो डाउट, कमाल कर दिया आरसीबी ने 248, अ प्योर परफेक्ट मैच। यस आरसीबी हारे हैं बट शान से हारे हैं, पॉसिबली यहां पर विराट कोहली फॉर डू प्लेसी बहुत बड़ा डिफरेंस क्रिएट कर सकते थे, बट माइंड ब्लोइंग, माइंड बॉगलिंग मैच, आई पर्सनली लव्ड इट। ये हमारा पॉइंट टेबल, मुंबई इंडियंस सीधा दूसरे नंबर पर वहां पहुंच गई है, तो मुंबई इंडियंस इज कमिंग बैक हमारे पॉइंट टेबल में। तो उम्मीद है वीडियो, उम्मीद है गेम प्ले, उम्मीद है मैच पसंद आया होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, कल मिलते हैं, एंड बाय द वे होम यू आर सपोर्टिंग टुडे।